अभी इस गाड़ी का इंजन का काम होगा, जो हमें इससे खोल कर अभी हमें कॉइल प्लेट निकालनी है। इसे तुरंत ही खोल देंगे 2 मिनट के अंदर। अब पुश कर दें। ओके बस। काम चल रहा है। बस क्या? इसे चेंज करना है। ये है वो शाफ्ट जिसके हमने वो इंजन खोला। इंजन के अंदर आता है, इसके अंदर क्या खोला बस। अब इसमें मेरे से ज़्यादा बताओ। ये बोला वो मेरे को 60 रुपये वाला चाहिए था। अरे वो तुमने लाया, तुमने कहा इधर रखो, कोई बात नहीं, वीडियो में आ रहे थे।
दोस्तों इसे चेक करते हैं। लगा देना। हाँ